पहले वो नीचे जाता है और फिर आगे जाता है। बहुत मुश्किल होता है कवर करना। जब वो पूरी तरह से खुल गया तो बहुत सुंदर लग रहा था। हमने कई छोटे छोटे कैमरास लगा रखे थे, एक उसकी कलाई पर और एक उसके पैर के पिछले हिस्से पर, जिससे उनका शरीर दिख रहा था। वो वाकई कमाल का शॉट था। उस दिन सब कुछ प्लान के मुताबिक हुआ। टीम को शॉट्स मिल गए और मैं भी बिना किसी परेशानी के सही सलामत नीचे उतर गया। न्यूजीलैंड में मैं वो करने जा रहा था जो मैंने तब किया था जब मैं मिलिट्री में था। C-130 हर्क्यूलिस। तो ये है C-130। हमें इसी एयरक्राफ्ट से कूदना है। ये उड़ता रहेगा, नीचे जाएंगे और फिर बाय बाय, हम बाहर हवा में होंगे। बहुत मजा आएगा। मैं और मेरी टीम प्लेन में चढ़े और वो उड़ चला ऊंचे आसमान की ओर। कूदने से पहले जांच कर लें कि हम कूदने लायक ऊंचाई पर हैं या नहीं। बस कुछ ही देर में रात नीचे आएगा और फिर हम होंगे यहां से बाहर। हर्क्यूलिस के टेल गेट को खुलते देखना ही अपने आप में कमाल का नजारा। उसके खुलने पर तो नजारा और भी गजब था। बहुत ज्यादा शोर होने लगा, साथ ही हवा भी बहुत तेज थी। हम लोग हिलने लगे। एयरक्राफ्ट भी स्टेबल नहीं था। उसके खुलने पर हमें न्यूजीलैंड के साउथ आइलैंड की माउंटेन रेंज का शानदार नजारा दिखा। इस पूरे काम को बिल्कुल मिलिट्री स्टाइल में किया जा रहा था। मेयर ने हमारी तरफ देखा और कहा मुझे यही जाना है, और हम भी फौरन शूट के लिए तैयार हो गए। लेट्स गो, लेट्स गो। एक लंबी छलांग और फिर मैं न्यूजीलैंड के सदर्न एल्प्स पर उड़ने लगा। उस दिन को मैं और मेरी टीम कभी नहीं भूलेंगे। इसे फिल्माने के बाद हम चैन की सांस ले पाते हैं। ये हमारे शो का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। इसके लिए बहुत मेहनत करनी पड़ी थी, बड़ा प्लेन और ज्यादा मेहनत।